Well, it's Monday and I just cooked my tea. चाय बनाई अभी, कुर्सी पे बैठा हूँ। बाहर धूप आ रही है, अच्छी लग रही है। ठंड में धूप आएगी, धूप में बैठना अच्छा लगेगा। और बर्ड्स के लिए डाला है, तो बर्ड्स दिखाता हूँ आपको। ये बर्ड्स देखो, अरे आजा भाई बर्ड्स। थोड़ा नज़दीक बैठा हूँ ना तो बर्ड्स नहीं आ रही। देखो, दीवार के पीछे से उड़ उड़ के देखती हैं। यू कैन सी, देखो अभी एक बर्ड आएगी ना, फिर उसको देख के दो चार और आ जाएंगी। अरे आ जाओ, थोड़ा दूर बैठ जाऊँ। ये मेरा बैक में जंगल बहुत है, ये देखिए जंगल, ये देखो पूरा जंगल है। इसीलिए यू कैन सी, इन सब पेड़ों से ना इतने बर्ड्स आती हैं, इतने बर्ड्स आती हैं। ये देखो बर्ड्स पेड़ पे हैं। थोड़ा दूर बैठ जाऊँ, दूर बैठ के ये ना, मैं किचन में पास आ गया। मैसी है पूरा। रात के डिनर का सारे बर्तन सफाई करूँगा, अभी करूँगा। उठूँगा, देखता हूँ। अब थोड़ा दूर बैठ गया हूँ, देखता हूँ अब चिड़िया आती हैं नहीं आती हैं। आएंगी अभी, अब आएंगी। लेट मी शो माई सेल्फ, एटलीस्ट आई एम एंजॉइंग माई कप ऑफ टी। चाय अच्छी बनती है। आ गई, देखो एक बर्ड आई है। अब एक आई है ना, अब और आ जाएंगे, दो आ गई। देखो कर रही हैं, दो बर्ड्स आई है, और भी आएंगी, मुझे पता है। अभी 10 15 20 हो जाएंगी। कितने कॉशियसली देखती हैं कि कोई इनको अब नीचे उतर गए। देखो ले रही है, पैकिंग ले रही है अपनी। पैकिंग हिंदी में उसको क्या कहते हैं, चुगना। चुग रही हैं बर्ड्स। दो आ गई, सिर्फ दो हैं, बाकी क्यों नहीं आ रही। इन्होंने हिम्मत करी है। अरे मैं बेटर देख रहा हूँ, कोई करूँगा थोड़ी, पता नहीं लोगों के हाथों में कैसे आ जाती है बर्ड्स। देखो आप, बहुत सारी आ गई। अब आ गई 2 3 4 5 आ गई। देखती है, चेक करती है, वो दूसरों को खाते देख रही है ना, तो अब उनकी हिम्मत बढ़ रही। देखो बढ़ गई, तो कितनी सारी आ गई। देखो इनकी हिम्मत आपस में, इनकी कोई सोशल वो है अंडरस्टैंडिंग, कि एक हिम्मत दिखाती है तो सिर्फ हिम्मत दिखाते हैं। देखो कितनी सारी आ गई। अब देखो आवाज़ें कैसी, अब आपस में झगड़ा कर रही हैं। चीची देखो, लड़ रही हैं, दोनों लड़ रही हैं। चीची देखो, ये देखो कैसे कैसे लड़ाई कर रही हैं। चुतने पे अपना राइट रख रही हैं। मतलब वो कह रही है कि मेरे इसमें नहीं आओ। देखो दोनों लड़ के, क्यों लड़ते हो, खा लो, और डाल दूंगा। अभी तो पूरा पैकेट पड़ा है, अभी और डाल दूंगा। चाय भी अच्छी है, लाइफ भी अच्छी है, सब अच्छा चल रहा है। देखो नॉर्मली मेरा, चल मैं क्या बोलूँ, ठीक है, लाइफ चल रही है। क्या क्या बताऊँ आप लोगों को। चलो अभी मैं आई थिंक शॉप पे जाता हूँ, दूध लेके आता हूँ। ये मेरा नॉर्मल रूटीन है। 9 से 10 में वहाँ बैठता हूँ, उस कामता की शॉप पे। उनकी 2 बेटियाँ हैं, जाकर उनको देखूंगा। ये देखो फिर ये बड़ी वाली आ गई, ये सबको डरा रही है। देखो सबको डरा रही है।
Human behavior is unpredictable, but this bird's behavior is very predictable. ये ट्रांसपेरेंट है, नेचुरल है, चालाकी नहीं करती है। इनके जो भी ईमानदारी से, वो एक बच्चा है जिस कॉलोनी में मैं पहले रहता था, वंश, तो वो बहुत गुस्सा, वो भी ऐसे ही बर्ड जैसे, बड़ा नेचुरल, वो मेरे घर पे पत्थर मारता था जब मैंने उसको रोज़ 10 रुपये देने की हैबिट थी। उसके पत्थर मारने पे मैंने उसकी स्टाइपेंड 100 रुपये कर दिया, अभी 200 रुपये कर दिया वो घर आता लेने। लोग मेरे को कहते हैं आर यू फुलिश कि तुम जो पत्थर मारता है उसको 200 रुपये देते हो हर महीने। तो मैंने कहा भाई वो ईमानदार है, पत्थर फ्रंट से मारता है, उसके अंदर ये देखो ट्रांसपेरेंट है। पत्थर यहाँ कौन नहीं मारता, इंसान लोग तो सारे पीछे से पत्थर मारते हैं। अगर आप किसी के बारे में बुरा सोचे तो पत्थर है। ये देखो, ये चिड़िया को देखो, इनका क्या हो रहा है। ओह माय गॉड, ओह माय गॉड, ओह माय गॉड, इनका आपस में झगड़ा बढ़ रहा है। क्यों बढ़ रहा है, क्यों बढ़ रहा है, क्यों झगड़ा बढ़ रहा है? देखो साहब, ये इनको छोटे छोटे आज दूसरे दाने डाले हैं ना, सेब, बेसन के सेब डाले, सेब का पैकेट लेके आया था 50 रुपये का, वही डाल रहा हूँ। I enjoy this. I enjoy my morning with birds. My birds. आज मेरा बिल्ला पता नहीं गायब है, देखो बिल्ले की कटोरी दूध में पड़ी है। बिल्ला कभी कभी अकेला होता है, मुझे लगता है वो बिल्लियों की तलाश में इधर उधर रहता है। सेक्स भी तो एक ज़रूरी है ना, प्रोक्रिएशन, और छोटे बिल्ले पैदा करने के लिए, किटन पैदा करने के लिए। चलो, तो मैं अपना दिखाया, अपना उठूँगा, चाय भी खत्म हो रही है। ये देखो तो कैसे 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 चिड़िया सिंगल लीडर है, किसी को नहीं खाने दे रही। देखो, हाँ वो किसी को नहीं दे रही, वो उसे सब उड़ा रही है। ये बड़ी वाली देखो, ओ माय गॉड, ओ माय गॉड, शी इज सो डोमिनेटिंग, नहीं खाने दे रही, सबको चुन चुन करके उड़ा रही है। चलो उठता हूँ, इनको थोड़ा और डाल दूँ, क्योंकि अभी दुकान में जाऊँगा तो ये खाती रहेंगी पीछे से आधा घंटा। 9 बजे वापस आऊँगा। चलिए, सो बाय बाय, गॉड ब्लेस एवरीवन, गॉड ब्लेस माय बर्ड्स, गॉड ब्लेस मी, गॉड ब्लेस यू ऑल, गॉड ब्लेस दिस वर्ल्ड, गॉड ब्लेस पाकिस्तान, गॉड ब्लेस all the people in the world. Okay, bye.